আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতু। আলহামদুলিল্লাহি ওয়াহদা ওয়াসসালাতু ওয়াসসালামু আলা মান লা নাবিয়্যা বা'দা আম্মা বা'দ। আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম, বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। রাব্বি ইশরাহ লি সাদরি ওয়া ইয়াসসির লি আমরি ওয়া হলুল উকদাতাম মিন লিসানি ইয়াফকাহু কওলি। আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা মুহাম্মদ ওয়া আলা আলি মুহাম্মদ কামা সাল্লাইতা আলা ইব্রাহিম ওয়া আলা আলি ইব্রাহিম ইন্নাকা হামিদুম মাজিদ। আল্লাহুম্মা বারিক আলা মুহাম্মদ ওয়া আলা আলি মুহাম্মদ কামা বারাকতা আলা ইব্রাহিম ওয়া আলা আলি ইব্রাহিম ইন্নাকা হামিদুম মাজিদ। মুহতারাম নাদেরিনে কেরাম, দীনে মিল্লি ভাইও, কোরআনে করিম কি এক আয়াত জিসে হম আয়াতুল কুরসি কে নাম সে জানতে হ্যাঁ, আর ইয়ে সূরাতুল বকরা কি আয়াত নম্বর 255 হ্যায়। ইস আয়াতুল কুরসি কি ফজিলতে হদীস নববিয়া কে অন্দর ওয়ারিদ হ্যায়। ইসকি ফজিলতো মে সে এক ফজিলত وہ حدیث جسے امام نسائی رحمہ اللہ ہم نے اپنی کتاب سنن نسائی کتاب عمل اليوم واللیلہ باب نمبر 41 حدیث نمبر 9848 جس کے روایت کرنے والے ابو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من قرأ آیۃ الکرسی فی دبر کل صلاۃ مکتوبہ لم یمنعہ من دخول الجنۃ الا ان یموت۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس صحیح حدیث کے اندر ارشاد فرماتے ہیں کہ جس انسان نے ہر فرد نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھی تو اس کے اور جنت کے درمیان اگر کوئی چیز حائل ہے تو موت۔ لم یمنعہ من دخول الجنت الا ان یموت، جنت میں جانے سے اگر کوئی چیز رکاوٹ ہے تو اس کی موت۔ سبحان اللہ۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ہمارے کتنے بھائی ہیں یا کتنی بہنیں ہیں جو ہر فرد نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھنے کا اہتمام کرتی ہیں۔ عام طور سے مسجدوں میں دیکھا جاتا ہے کہ انسان سلام پھیرتا ہے، سلام پھیرنے کے بعد ابھی اس کو اللہ اکبر، استغفراللہ، استغفراللہ یا یہ ہے کہ تسبیح و تحلیل اور دیگر جو اذکار ہیں وہ نہ کہہ کر کے سلام پھیرتے ہی اتنا بے چین ہو جاتا ہے انسان، پریشان ہو جاتا ہے اور چاہتا ہے، یہ سمجھتا ہے بلکہ لگتا یہ ہے کہ وہ انسان قید میں ہے اور کتنا جلدی قید سے بھاگنا چاہتا ہے، چھٹکارا چاہتا ہے۔ تو یہ بڑی ہی افسوس کی بات ہے، اسے اس کا علم نہیں کہ فرض نماز سے فارغ ہونے کے بعد بہت سے ایسے اذکار ہیں جن اذکار کی بہت سی فضیلت ہے، جیسے ان اذکار، انہیں اذکار میں سے ایک ذکر یہ بھی ہے کہ آیت الکرسی پڑھا جائے، اور اس میں جو بھی انسان پڑھے چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو، سب کے لیے یہ فضیلتیں ہیں جس کا ذکر آپ سن چکے ہیں کہ جو بھی آدمی ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھتا ہے جنت میں جانے سے اگر کوئی چیز رکاوٹ بنی ہوئی ہے تو اس کی موت ہے۔ تو جب اس آیت الکرسی کی اتنی فضیلت ہے تو ایک مومن کو چاہیے کہ ہر فرض نماز کے بعد اس کے پڑھنے کا اہتمام کرے۔ یہ جنت کی جنت جس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت کی جو نعمتیں ہیں، ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، جنت کی جو نعمتیں ہیں ان نعمتوں کو کانوں نے سنا نہیں ہوگا، آنکھوں نے دیکھا نہیں ہوگا اور نہ انسان کے دل و دماغ میں وہ چیزیں آئی ہوں گی، تو وہ نعمتیں، ان نعمتوں کا دنیا سے مقارنہ
नहीं किया जा सकता है। एक अदना जन्नती जो सबसे मामूली किस्म का जन्नती होगा, उसके जो महल होंगे उस महल की लंबाई इतनी होगी कि जहां तक एक इंसान की निगाह पहुंचे। वो जन्नत का घर कि लबनतुम मिन ज़हब व लबनतुम मिन फिज़्ज़ा, कि एक ईंट सोने की होगी, एक ईंट चांदी की होगी, और ये कंक्रीट के लिए मोतियां इस्तेमाल की जाएंगी, और ये मुश्क ये गारे में इस्तेमाल किए जाएंगे। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि जन्नत की नेमतों का क्या कहना। उस जन्नत की नेमतों को पाने के लिए, जन्नत में जाने के लिए हम और आपको, हर इंसान को चाहिए कि फ़र्ज़ नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ने का अहतमाम करें। आयतुल कुर्सी अगर किसी को ना याद हो, याद करना चाहे, अगर दो तीन दिन बैठ जाए एक एक घंटे का वक्त लेकर के, तो आयतुल कुर्सी याद कर सकता है। आयतुल कुर्सी के पढ़ने में आपको दो घंटे, चार घंटे, छः घंटे नहीं लगेंगे। आप आयतुल कुर्सी 25 से 30 सेकंड में आप आयतुल कुर्सी पढ़ सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन व ला नौम, लहु मा फिस समावाति व मा फिल अर्ध, मन ज़ल्लज़ी यश्फ़ऊ इंदहु इल्ला बिइज़्निही, यअलमु मा बैन अय्दीहिम व मा ख़ल्फ़हुम, व ला युहीतून बिशय्इन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शा, वसिअ कुर्सियुहु समावाति वल अर्ध, वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा व हुवल अलीयुल अज़ीम। ये आयतुल कुर्सी है जिसके पढ़ने का अहतमाम हर इंसान को हर फ़र्ज़ नमाज के बाद करना चाहिए। लेकिन जाहिर सी बात है, फ़र्ज़ नमाज के बाद आयतुल कुर्सी कौन पढ़ेगा? जो नमाजों का पाबंद होगा। लेकिन जो दुकान पे बैठ कर के, ऑफिसों में बैठ कर के, या चाय पानी के होटलों पर बैठ कर के अपने वक्त को गुजारेगा और फजर की नमाज में खर्राटे के नीचे सोएगा, वो आयतुल कुर्सी उसको पढ़ने की तौफीक होगी? नहीं तौफीक होगी। इसलिए आयतुल कुर्सी पढ़ने का अहतमाम करना है तो पहले फ़र्ज़ नमाज के पाबंद हो। फ़र्ज़ नमाज के जब पाबंद होगे तो फ़र्ज़ नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ सकोगे, और जब फ़र्ज़ नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ोगे तो ये आयतुल कुर्सी आपको जन्नत में ले जाने का सबब बन सकती है। अल्लाह ताला हम तमाम लोगों को जन्नत और जन्नत की नेमतों का हकदार बना दे। ये वो आयतुल कुर्सी है सही बुखारी की हदीस, जिसे इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने किताबुल कफाला के अंदर जिक्र किया है। हदीस नंबर 2311, 2311। हदीस के रावी अबू हुर्रा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं, फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे रमज़ान का जो ज़कात आता है, ज़कात में जो माल आता है, उस माल की निगरानी के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे मुतय्यन किया कि इसकी रेख देख आपको करनी है। कहते हैं कि रात का हिस्सा गुजरता है, रात में एक इंसान आता है, और वो इंसान क्या था? वो शैतान था, लेकिन इंसान की शक्ल में आया और ज़कात का जो माल था उसे वो भरने लगा। कहते हैं कि जब मैं उसको पकड़ा कि भाई ये क्या कर रहे हो, चूँकि मेरी ड्यूटी थी कि ज़कात के जो माल है उनकी निगरानी करूँ, तो उसने कहा कि देखो भाई, मैं गरीब इंसान हूँ, मजबूर इंसान हूँ, मेरे बच्चे ज़्यादा हैं, और यह है कि मजबूरी है। बड़ी मिन्नत समाजत करने लगा, तो मैं उसकी हालत पर रहम खा गया और मैंने उसको छोड़ दिया। सुबह हुई, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गुज़श्ता रात को तुम्हारे कैदी ने क्या किया? तो मैंने जब माजरा बताया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो झूठा है, वो फिर आएगा। दूसरी रात भी वो आता है और फिर ज़कात का माल भरना चाहता है, फिर उसको पकड़ता हूँ, फिर वही मन्नत समाजत, मैं फ़कीर हूँ, मिस्कीन हूँ, ज़रूरतमंद हूँ, मेरे बच्चे ज़्यादा हैं, उसकी हालत पर मुझे रहम आ गया और मैं उसको छोड़ दिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो झूठा है, वो फिर आएगा। तीसरी रात भी जब वो आया और फिर वही जब हरकत करने लगा कि माल को, ज़कात के माल को भरना चाहा, तो मैंने उसको पकड़ा और कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तुम्हें ज़रूर पहुँचाऊँगा। उसने कहा ऐसा है कि छोड़ दो, और मैं तुम्हें कुछ बातें बताना चाहता हूँ, कुछ बातें ऐसी बता देता हूँ
जो तुम्हारे काम आएगा, जो तुम्हारे लिए फ़ायदेमंद होगा, तुम्हारे लिए नफा बख्श होगा। कहते हैं कि मैंने कहा क्या है, वो कहता है कि जब तुम अपने बिस्तर पर सोने के लिए जाओ, शैतान अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ये फार्मूला बता रहा है कि जब तुम बिस्तर पर सोने के लिए जाओ तो तुम आयतल कुर्सी पढ़ो, आयतल कुर्सी पढ़ो। और इसका फ़ायदा क्या होगा कि तुम्हारी हिफाजत करने वाला एक इंसान हिफाजत करेगा और तुम्हारे करीब शैतान सुबह तक नहीं आएगा। सुभानअल्लाह। यानी देखिए कि हदीस के अंदर शैतान अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को फ़ायदे की चीज़ बता रहा है, और वो शैतान है इंसान की शक्ल में कि जब रात को सोने जाओ तो तुम आयतल कुर्सी, पूरी आयतल कुर्सी पढ़ लिया करो, अल्लाह ताला की तरफ से एक फरिश्ता तुम्हारी हिफाजत करेगा और सुबह होने तक शैतान तुम्हारे करीब नहीं आएगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब गए ये सहाबी अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और माजरा बयान किया तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सदका व हुवा कज़ूब, कि उसने जो तालीम तुमको दी है उसने सच बात कही है, गरचे वो झूठा है, वो फ्रॉड है। और जानते हो वो कौन है जो तीन दिन तुम्हारे पास आया था, वो कौन है जिससे तुम हम कलाम हो रहे थे, जिसने तुम्हें ये बातें बतलाई हैं, वो शैतान था। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बतलाया। तो कहने का मतलब ये है कि आज कितने ऐसे भाई होते हैं, कितनी ऐसी बहनें होती हैं जो ये सुनाती हैं और ये कहती फिरती हैं कि रात को मैं सोता हूँ या रात को मैं सोती हूँ या मेरी बेटी सोती है या मेरी बहन सोती है तो डरावने ख्वाब देखती है, कहीं टाइगर देखती है, कहीं सांप देखती है, कहीं कुछ और देखती है, कहीं आग जलता हुआ देखती है, डर जाती है, बेचैन हो जाती है, चीखने और चिल्लाने लगती है। तो हमारी इन तमाम भाई बहनों से गुजारिश है कि जब आप बिस्तर पे सोने जाएं तो आप आयतल कुर्सी पढ़ लिया करें, इसलिए कि हदीस क्या बतलाती है कि जब सोते सोने से पहले आयतल कुर्सी पढ़ लिया करोगे तो अल्लाह ताला की तरफ से एक हिफाजत करने वाला तुम्हारी हिफाजत करेगा। आपका बॉडीगार्ड कौन होगा? एक फरिश्ता होगा जो आपकी हिफाजत करेगा और शैतान सुबह होने तक तुम्हारे करीब नहीं आएगा। आज कितने मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर, किंग, हुक्कामे वक्त ये अपनी सिक्योरिटी के लिए कितने पैसे खर्च करते हैं। और कभी ऐसा होता है कि जिसको समझा था मसीहा वही कातिल निकला, कि जो बॉडीगार्ड था, जो मुहाफिज था, वही मिल जाता है दूसरे लोगों से और उस बादशाह वक्त या हाकिम वक्त के कत्ल के मुजरिमों में उसका भी एक शुमार होता है, कि उसकी एक साजिश होती है। तो इंसान अगर चाहता है कि रात में डरावने ख्वाब ना देखे, रात में वो चीखे चिल्लाए नहीं, शैतान से हिफाजत चाहता है, तो उसे चाहिए कि सोते वक्त वो आयतल कुर्सी पढ़े। इसी तरीके से दीगर हदीसें जिसमें है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को सोने से पहले आप मौज़तैन कुल हो अल्लाह, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, कुल औज़ु बिरब्बिन नास, इसी तरीके सूरह इख़लास, कुल हो अल्लाह, इन तीनों सूरतों को तीन तीन बार पढ़ करके अपनी हथेली पे फूंकते थे और फिर अपनी हथेली को अपने पूरे जिस्म पर जहाँ तक पहुँचता उसे आप अपने हाथों को फेर लिया करते थे। तो इन औरात के और इन जिक्र अज़कार के पढ़ने का अहतमाम करना चाहिए ताकि इंसान की शैतान और इंसान के शर से हिफाजत हो सके। अल्लाह तबारक ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक ताला हम तमाम लोगों को, तमाम दीनी भाइयों को, तमाम माओ बहनों को आयतल कुर्सी को फ़र्ज़ नमाज के बाद और इसी तरीके से रात में सोने से पहले पढ़ने की तौफीक अता फरमा, ताकि ये आयतल कुर्सी उन्हें जन्नत में ले जाने का सबब बन सके और यह है कि सुबह होने तक उनकी हिफाजत हो सके और शैतान उनसे दूर जा सके। अल्लाह तबारक ताला इसकी तौफीक अता फरमा। वो सल्लल्लाहु अलैहि नबी मोहम्मद
وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.